pinch, turmeric 1 teaspoon, ginger garlic paste 1 tablespoon, chili powder 1/2 tablespoon, ginger chop 2 tablespoons and butter 2 tablespoons. Salt to taste. Method: boil 2.5 cup rice with salt to taste, 8 whole black peppers, few mint leaves, 4 green chilies and water as required till half done. Heat 1 cup oil in another pan, add 3 chopped onions and fry till golden brown. Remove fried onion and spread on a paper. Add in pan 1 kg mutton with salt to taste. Cook till water dries. Now add 1 cup yogurt, 1 tablespoon ginger garlic paste, black pepper, 1/2 tablespoon chili powder and 1 teaspoon turmeric. Fry well and add 2 cups of warm water. Cook till mutton is tender. Add in 250 grams plums soaked in warm water, 2 tablespoons chopped ginger and 8 whole red chilies. Simmer till oil comes on top. Now slightly grease a separate pan, make a layer of boiled rice, top with mutton mixture. Crush 1/2 of the brown onion and spread on top. Also add 1 bunch of mint leaves and juice of 4 lemons. Now make another layer of boiled rice on top, dissolve a pinch of yellow color in 1/4 cup milk, spread colored milk on top. Lastly add few mint leaves and lemon juice, simmer till done, serve with raita. Sevaiyon ki kulfi. Ingredients: fresh milk 1 liter, khoya 250 grams, vermicelli 1 cup, green cardamom 8, pistachios chopped 1/2 cup, sugar 2.5 cups, almond crush 20 to 25, rice flour 3 tablespoons. Method: boil 1 cup vermicelli and blend well. Grind together 8 green cardamoms with 1 teaspoon sugar. Boil 1 liter milk with ground cardamom powder till thickens. Add in blended vermicelli with 2.5 sugar. Cook till mixture thickens. Mix 3 tablespoon rice flour in 1/4 cup milk and add to boiling milk. Now add 1/2 cup chopped pistachios and 20 to 25 crushed almonds. Cook till mixture well thickens. Cool mixture and add 250 grams khoya. Blend well and freeze till firm. Serve chilled. Harissa kofte. Ingredients: chicken mince 1/2 kg, chicken boneless 1/2 kg, spinach 1/2 kg, wheat and oil 1 cup each, gram lentils and yogurt 1/2 cup each, baking soda a pinch, bread slices and onions chopped 2 each, black pepper, turmeric 1 teaspoon each, allspice 1 teaspoon, chili powder, ginger garlic paste 1 tablespoon each, chili powder, gehu 1 pyali, tel 1 pyali, chane ki dal aur dahi aadhi aadhi pyali, meetha soda 1 chutki, double roti ke slice 2, barik kati pyaz 2, kali mirch haldi, पिसा गरम मसाला 1-1 चाय का चमचा, पिसी लाल मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट 1-1 खाने का चमचा, पिसी लाल मिर्च आधा चाय का चमचा, नमक हस्बे जायका, भगार के लिए अज्जा, बारीक कटा हरा धनिया और बारीक कटा पुदीना 1-1 गट्ठी, बारीक कटी प्याज 3, बारीक कटी हरी मिर्च 6, लीमू 6, पिसा गरम मसाला और भुना और पिसा सफेद जीरा 1-1 खाने का चमचा, बारीक कटी अदरक 3 खाने के चमचे। प्रोग्राम हांडी, जहाँ पर रेसिपीज डिश आउट कर ली हैं हमने ब्रेक में। यहाँ पर जो मटन बिरयानी है, नो मटन बिरयानी है लेकिन इसका नाम है स्टू बिरयानी, वो यहाँ पर अभी गर्मा गर्म निकली है, वो मसाले वाली ज़बरदस्त लग रही है और आप आ गई हैं फ्रिजर तक, क्योंकि ला रही हैं जी ये कुल्फी, ये जो जमा के लेकर आई हैं, एयर टाइट बॉक्स ले लें आप और उसके अंदर रख दें। ये यहाँ पर ये रेडी हो गया है। अब आप कुल्फी की शक्ल देख लीजिए, जब जम जाएगी ये देखिए, ओहो यहाँ से दिखाएं, यूँ ये देखें आप, ये इस तरह से जमेगी ज़बरदस्त। ढेर सारी आप बना लें घर में और मैं खास से ये तो 2 दिन तक आप खा लें, इतनी सारी बन जाएगी आराम से, खाते रहें जब मूड हो खाएं आप। देखो कितनी सॉफ्ट है, क्या सॉफ्ट फ्लफी सी, ओहो खोया ज़बरदस्त आपका, क्या क्रीमी क्रीमी बादाम पिस्ते और फिर वो खोया भी गया है उसका भी टेस्ट। अब पहले ये खाना ताकि ये मेल्ट ना हो, ऊपर से भी डालें आपका बादाम पिस्ते, वैसे डालें ना ताकि दिखे तो, क्या बात है। अच्छा आपा यहाँ सर्विंग करती जा रही हैं खूब मज़े की, ये है सेवइयों की कुल्फी जो कि अब आपा निकाल रही हैं। अच्छा अब जो है ड्रिंक की बारी, जो कि है ऑल फ्रूट जूसेस एंड नेक्टर का ऑरेंज फ्लेवर हम यूज़ कर रहे हैं विद पाइन एप्पल, किस तरह से हैं ये। अच्छा इंग्रेडिएंट्स इसके थोड़ी सी हैं, कोई इतना ख़ास नहीं। अच्छा ये है ऑल फ्रूट जूसेस एंड नेक्टर का, ये ऑरेंज फ्लेवर का ले लिया है, इसका हम तकरीबन 1.5 कप लेंगे। साथ में है पाइन एप्पल चंक्स, ये 1 कप डालेंगे, और साथ है शुगर जो कि 2 टेबलस्पून लेंगे, और जी लेमन जूस वो भी तकरीबन 2 टेबलस्पून, और आइस क्यूब्स यहाँ पर मेरे पास रखे हैं वो तकरीबन हस्बे ज़रूरत, जितना ठंडा करेंगे उतना मज़ेदार होगा। अच्छा जी तो स्टार्टिंग विथ ऑल फ्रूट जूसेस एंड नेक्टर का ऑरेंज फ्लेवर, ये जिसकी पैकिंग बहुत मुझे अच्छी लगती है और सील पैक होता है, बेस्ट है कि जी तमाम इसकी जो फ्रेशनेस है तमाम चीज़ें वो इसी में बरकरार रहती हैं।
ये 1.5 कप, यानी कि 1.5 कप ले लें। ये हो गया, ताकि 2 ग्लासेस की सर्विंग के लिए हो जाए, क्योंकि हम यहाँ 2 ग्लासेस की सर्विंग के लिए बना रहे हैं। ये क्रीम अलग सी हो गई इसमें जी, आपा क्रीम अलग अलग हो गई बीच में मिलाई थी, मैं तो उधर भी देख रही थी कि बड़ा अच्छा लग रहा है, ज़बरदस्त। अच्छा, ये चंक्स पाइनएप्पल, जो कि सिरप की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ चंक्स ले लें पाइनएप्पल के, जो कि थोड़े से स्लाइसिस थे वो चंक्स की सूरत में कर लिए हैं। और ये है 1 कप, ये 2 टेबलस्पून शुगर और थोड़ा सा लेमन जूस, जो कि मैं 2 ही टेबलस्पून ले रही हूँ, ताकि उसका भी एक अपना अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। और ये हैं थोड़े से आइस क्यूब, ताकि ठंडा हो सके। और राइट, ये हो गई चीज़ें, बस अब इसको ब्लेंड करना है और रेडी करेंगे ज़बरदस्त। मैंने इतना काम किया इतनी खामोशी से और मैंने काम किया वो शोर के साथ, ये देखें, और फ्रूट जूसेस एंड नेक्टर का जबरदस्त ऑरेंज फ्लेवर की चेंजिंग क्या कर सकते हैं, और जस्ट थोड़ा सा ब्लेंड किया ऑलरेडी ये, ओहो जबरदस्त अच्छा से लग रहा है। बस अब इसको निकालते हैं। आपा ने कहा, मैंने इतनी खामोशी से काम किया था, और अभी जब से मुझे, मैं पता इसको क्यों खाली कर रही हूँ जी आपा, कि जो कुल्फी मैंने अभी बनाई है ना, वो इसमें डालूंगी। ये हो गया है, ओके, इसको यहाँ रख दें। 2 स्लाइसेस मैंने यहाँ पर रखे थे, अगर उनको कट करके नाइफ ले लूँ मैं उसके साथ, मैं भी थोड़ा थोड़ा सा कोशिश कर रही हूँ कि मुझसे सेट हो जाए ये पूरा, तो आई थिंक लगेगा नहीं, तो मैं आपस को हाफ करके लगा दूँ। हाँ, है ना, एक स्लाइस को और इसको सेंटर में से, अगर कुछ गड़बड़ हो जाए तो प्लीज़ आप लोग हंसिएगा मत, ये ना घर में बैठ के हंस रहे हो अभी क्या गड़बड़ कर रही है, बड़े मज़े से बनाने की कोशिश कर रही है, बट मैं ट्राई करती हूँ ताकि मैं घर पे भी इस तरह से बना लूँ। आई एम श्योर गिरेगा नहीं और गिरना भी नहीं चाहिए, प्लीज़ गिरना मत। अब हम जब अच्छा लेंगे तो अब्दुल्ला से कहेंगे हाँ, कि इसमें वो कुल्फी डाल के और रेडी करते हैं। और मैं चंक को भी ठीक करती हूँ, मुझे चंक भी सही नहीं लग रहा है इसका रखा हुआ, ऐसा लग रहा बेचारा गिर जाएगा, बट लेकिन ये होगा फुल रिफ्रेशिंग, ठंडा ठंडा मज़ेदार, यानी कि आप ऑल फ्रूट जूसेस एंड नेक्टर का कोई भी फ्लेवर लें, थोड़ी सी अगर चेंजिंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, और खूब हो जाए आप रिफ्रेश, मज़ेदार जूसेस अब आप पिए, ताकि आप फुल एनर्जेटिक रहें। इतना दिन भर काम करते हैं तो ये आपकी थकन को दूर करने के लिए, आपके अंदर फ्रेशनेस लाने के लिए। कुल्फी एक तरफ हो गई, आपा ने पूरा बॉक्स जार जो खाली कर लिया है बॉक्स, ताकि इस एयर टाइट बॉक्स में दोबारा मज़ीद और डाल दें। अभी हम ब्रेक की तरफ चल रहे हैं, ताकि आप बैठ जाएं और आपके मज़ीद जो क्वेश्चंस हैं वो शेयर किए जाएं, और सवाल वहीं का वहीं जो आप आंसर देंगे, आपने बताना है कि जी जो सरसों के बीज हैं उसको दूसरा नाम, उसका दूसरा नाम क्या है, राई दाना या सागू दाना, जो आपको सही लगता है आप बताएंगे 8881 पर। और ये चंक्स ठीक करती हूँ मैं, ये चंक्स नीचे गिर रहे हैं, ये भी ठीक करके आपके सामने प्रेजेंट करते हैं, लेकिन इससे पहले छोटा सा ब्रेक। स्ट्यू बिरयानी, अज्जा बकरी का गोश्त 1 किलो, चावल 2.5 प्याली, सूखे आलू बुखारे 1 पाव, तेल, ताज़ा दूध और दही 1-1 प्याली, पुदीना 1 गठी, बारीक कटी प्याज 3, लीमू और हरी मिर्च 4-4 अदद, साबुत लाल मिर्च, साबुत काली मिर्च 8-8 अदद, जर्दे का रंग थोड़ा सा, हल्दी 1 चाय का चम्मच, अदरक लहसुन का पेस्ट 1 खाने का चम्मच, पिसी लाल मिर्च 1/2 खाने का चम्मच, बारीक कटी अदरक और मक्खन 2-2 खाने के चम्मच, नमक हसबे ज़ायका। तरकीब, एक देगची में 2.5 प्याली चावल उबालने के लिए रख दें, साथ में थोड़ा पुदीना, हसबे जायका नमक, 8 साबुत काली मिर्च और 4 हरी मिर्चें डालकर 2 कन्नी उबालें और पानी निथार लें। अब अलग देगची में 1 प्याली तेल गरम करके 3 बारीक कटी प्याज गोल्डन ब्राउन करके निकालें। अब 1 किलो गोश्त और हसबे जायका नमक डाल दें, जब पानी खुश्क हो जाए तो इसमें 1 प्याली दही, 1 खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, काली मिर्च, 1/2 खाने का चम्मच पिसी लाल मिर्च और 1 चाय का चम्मच हल्दी डालकर भून लें। इसके बाद 2 प्याली गर्म पानी शामिल करके पकने दें, जब गोश्त गल जाए तो इसमें गर्म पानी में भीगे हुए 1 पाव
सूखे आलू बुखारे, 2 खाने के चमचे बारीक कटी अदरक और 8 साबुत लाल मिर्च डालकर दम पर रखें। फिर चावलों वाली देगची में जरा सी चिकनाई लगाकर आधे चावलों की तह लगाएं और तैयार किया हुआ मसाले वाला गोश्त फैलाकर डाल दें। अब तली हुई आधी प्याज कुचलकर शामिल करें। इसके बाद 1 गठी पुदीना, 4 लीमू का रस और फिर बाकी चावलों की तह लगाकर थोड़ा सा जर्दे का रंग दूध में मिलाकर चावलों पर डालें। आखिर में थोड़ा पुदीना और थोड़ा लीमू का रस शामिल करके दम पर रख दें। जब भाप ऊपर आ जाए तो मजेदार स्ट्यू बिरयानी दही के रायते के साथ सर्व करें। सिवैयों की कुल्फी अज्जा, ताज़ा दूध 1 लीटर, खोया 1 पाव, सिवैयां 1 प्याली, छोटी इलायची 8, बारीक कटे पिस्ते आधी प्याली, चीनी 2.5 प्याली, बारीक कुचले बादाम 20 से 25, चावल का आटा 3 खाने के चमचे। तरकीब, पहले 1 प्याली सिवैयों को उबालकर ब्लेंडर में खूब अच्छी तरह पीस लें। साथ ही 8 छोटी इलायचियों को 1 चाय का चम्मच चीनी के साथ पीस लें। अब एक देगची में 1 लीटर ताज़ा दूध और छोटी इलायची डालकर पकाएं। जब दूध गाढ़ा होने लगे तो इसमें उबली और पिसी सिवैयां, 2.5 प्याली चीनी शामिल करके पकाएं। तीनों चीजें पककर यकजान हो जाएं तो इनमें 3 खाने के चमचे चावल का आटा थोड़े से दूध में घोलकर देगची में डाल दें। इसके बाद आधी प्याली बारीक कटे पिस्ते और 20 से 25 बारीक कुचले बादाम शामिल करके चमचा चलाएं। जब कुल्फी बिल्कुल गाढ़ी हो जाए तो चूल्हा बंद कर दें। फिर ठंडी होने पर इसमें 1 पाव खोया शामिल करके खूब अच्छी तरह फेंट लें। आखिर में इसे जमने के लिए रख दें। मजेदार सिवैयों की कुल्फी तैयार है। हरीसा कोफ्ते अज्जा, चिकन का कीमा, चिकन बोटी बोनलेस और पालक आधा आधा किलो, गेहूं 1 प्याली, तेल 1 प्याली, चने की दाल और दही आधी आधी प्याली, मीठा सोडा 1 चुटकी, डबल रोटी के स्लाइस 2, बारीक कटी प्याज 2, काली मिर्च हल्दी, पिसा गरम मसाला 1 1 चाय का चमचा, पिसी लाल मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट 1 1 खाने का चमचा, पिसी लाल मिर्च आधा चाय का चमचा, नमक हस्बे जायका। भगार के लिए अज्जा, बारीक कटा हरा धनिया और बारीक कटा पुदीना 1 1 गट्ठी, बारीक कटी प्याज 3, बारीक कटी हरी मिर्च 6, लीमू 6, पिसा गरम मसाला और भुना और पिसा सफेद जीरा 1 1 खाने का चमचा, बारीक कटी अदरक 3 खाने के चमचे। तरकीब, पहले 1 प्याली गेहूं को पानी में 3 घंटे के लिए भिगो दें। अब एक देगची में 1/2 किलो बोनलेस चिकन बोटी, 2 बारीक कटी प्याज, 1 चाय का चमचा हल्दी, 1 खाने का चमचा पिसी लाल मिर्च, 1 खाने का चमचा अदरक लहसुन का पेस्ट, हसबे जायका नमक और 1 प्याली तेल डालकर 2 प्याली पानी के साथ पकने दें। फिर गेहूं का पानी निकालकर ताजनी अज्जा, बकरी का गोश्त 1 किलो, चावल 2.5 प्याली, सूखे आलू बुखारे 1 पाव, तेल, ताज़ा दूध और दही 1 1 प्याली, पुदीना 1 गठी, बारीक कटी प्याज 3, लीमू और हरी मिर्च 4-4 अदद, साबुत लाल मिर्च, साबुत काली मिर्च 8-8 अदद, जर्दे का रंग थोड़ा सा, हल्दी 1 चाय का चमचा, अदरक लहसुन का पेस्ट 1 खाने का चमचा, पिसी लाल मिर्च आधा खाने का चमचा, बारीक कटी अदरक और मक्खन 2-2 खाने के चमचे, नमक हस्बे जायका। प्रोग्राम हाँ जी, जहाँ पर मैं टेबल को देख कर खुश हो रही हूँ, जब सज जाती है तो उसका क्या ही कहना होता है। यहाँ पर स्टू बिरयानी आ चुकी है, गर्मा गर्म, खूब मजेदार मसाले वाली, ऊपर से बटर जो गया उसकी खुशबू अलग, और साथ में है जी हरीसा कोफ्ते जो कि इतना अच्छा लग रहा है, बहुत ज़बरदस्त लगा। और कुल्फी का तो मत पूछे, कुल्फी तो मुझसे रहा नहीं गया, मैंने कहा मैं अभी टेस्ट करूँगी। और क्या मजे की बनी है, वो क्रीमी क्रंची बादाम पिस्ते उसके अंदर, और साथ साथ ये जो ड्रिंक है ये तो मैं आपस से करवाऊंगी टेस्ट। ये जो है बहुत अच्छा, ऑल फ्रूट जूसेस एंड नेक्टर का ऑरेंज फ्लेवर विद पाइन एप्पल, आप टेस्ट करेंगी और आप बताएंगी। इसके अंदर भी थोड़ा सा 2 शेड्स आ रहे हैं, ऊपर लाइट येलो सा है, नीचे थोड़ा डार्क सा है, और कैसा, बहुत अच्छा पक्का आपा, बहुत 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 अच्छा, क्या बात है, जबरदस्त। आपा बता रहे हैं, आपा को भी दिखाएं प्लीज ना, आपा बता रही हैं बहुत अच्छा। और तथा इसमें हमने जो कमी हमने रही पुदीने के पत्ते, हाँ ऊपर से अच्छा खूबसूरत, हाँ थोड़ा कलर भी एक आ जाता, पुदीने के पत्ते हर ड्रिंक में वो अच्छे लगते हैं, मिंट लीफ डालें और अच्छा लगता है, उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा होता है। वेल ये है मजेदार ऑल फ्रूट जूसेस एंड नेक्टर का ऑरेंज फ्लेवर, उसमें थोड़ी